नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आप लोगों को धान की खेती के बारे में बताएंगे और धान के फसल में जो सबसे आवश्यक जल मांग होती है, जिस समय हम लोग को जल देना आवश्यक होता है, उसके बारे में बात करेंगे। तो जो फ्लावरिंग स्टेज के बाद यानी कि जो मिल्किंग स्टेज होता है धान की फसल में, वो सबसे इम्पॉर्टेंट होता है। और आपको इस समय में आपको जो है पानी की भरपूर मात्रा देनी चाहिए और आपके खेत में पानी आवश्यक रूप से रहना चाहिए, ताकि आपका जो फसल है जो मिल्किंग स्टेज में चला गया है वो उसमें पहिया ना पड़े, उसका सीड बाकायदे से सेट हो जाए।